मुझे अपना अनन्य भक्त समझकर ये चंद्र हाथ तलवार उपहार की। सुंदर अगर सुंदर निर्जन वन में शोक दी ऐसी सुंदर नार जैसे मोती गीत में चमकत बार नहीं नहीं ये सो उससे भी अधिक शोभायमान है। इस निर्जन स्थान में त्यों मणियों का वास ज्यों अंधियारी नैन में चंद्र करे प्रकाश। सुंदर मुख विशाल ने घुंघराले बाल मस्तानी चाल और मन को लुभाने वाला ये अलौकिक रूप बड़ी दिखाई के साथ चित पर प्रभाव डालता। निस्संदेह यदि शारीरिक और मानसिक बल पर विजय पाने वाली कोई शक्ति है तो केवल यह रूप। जहां चल जाए तीखे बाण इन नैनों के तीरों से नहीं कुछ काम दे सकते वहां हथियार तीरों के। नजर कैसे न हो संसार की इस तेज बाला पर न्योछावर चंद्र तारा गण है जब इस मुख की शोभा। ज्ञानी पुरुष विचारों की उलझन को छोड़िए और अपना तात्पर्य प्रकट कीजिए। ओहो भूल गया बड़ी चूक हुई देवी तुम कौन हो। मैं कुछ ऋषि की कन्या माल से भटकी हुई अनाथ बालिका संसार से बिसी हुई दीन जोगिन। तो इस वन में भ्रमण करने का कारण क्या अभी तक तुम्हारा विवाह नहीं हुआ। हो चुका सदा से आज तक है जिसका सब वेदों ने गुण गाया जो विष्णु विश्व का और लोगों का आधार कहलाया जिसे 14 भुवन और 3 युग भगवान कहते हैं उसी को बस मेरा जीवन मेरा ये प्राण कहते हैं। कल्पना झूठी कल्पना मृग कृष्णा के पीछे दौड़ने वाली मृगी क्या खूब को मुट्ठी में बंद करने का इरादा कर रही है। गोली बारा क्या उस कंपित आकार को प्रेम करकर आशाओं का सपन देख रही है। ये कसौटी किस तरह होगी पूरी विश्वास की आज है कागज के फूलों से तुझे दुभास की। तुझको तड़पाती रहेगी सर्वदा आशा तेरी हो नहीं सकती है पूरी ये कभी इच्छा तेरी। इच्छा पूरी हो या ना हो परंतु मैं कभी भी अपने अधिकारों का त्याग नहीं कर सकती। एक बार जिसको अपना पति मान लिया उसके तरह भी मुक्त नहीं हो सकता। निस्संदेह तू अपने ध्यान में मगन हो रही है अंधे विश्वास के कारण जीवन का तत्व खो रही है। परंतु देख संसार के सुख भी बार बार नहीं आते। जब यौवन की ये झलक चली जाएगी तो इस दिन को याद करके तू बहुत पछताएगी। ये शोभा चंद्रमुख की ये जवानी और ये जीवन ये रंगत ये चमक ये रूप ये जादू भरी चितवन पड़ा है धूल में जो मनहरण अनमोल होती है सुंदर फूल तू पैरो तले पावार होती। दुष्ट संसार के सुखों में फंसाकर मुझे सत्मार्ग से विचलित करना चाहता है। नाशवान कामनाओं का मैल चढ़ाकर
कौन है जो अपने अपनी कदर पे चलते हैं? समय आया है ज्ञानी पाप के रास्ते पे चलते हैं, अनोखी बात है जो वज्र मिट्टी में पिघलते हैं। समझा समझा मति मंद भागन, मैं तेरा तात्पर्य समझा। तू अपनी कुबुद्धि से लाचार है, जो मेरे प्रोपनी प्रचंड अग्नि में चलने को तैयार है, जो जो काम मैं अपनी चले नहीं करना चाहता वो सब करने के लिए तू मुझे विवश करती है। प्रोप को मेरे समझ कर खेलती है खेल, तू बोल कर कभी वचन अग्नि में डाले फेर, तू एक करना मुझसे जग में कौन मैंने पाएगा, देखता हूँ कौन अब तुझको बजाने आएगा। बस बस जुबान बंद कर, बहुत कुछ सुन चुका हूँ, बंद कर अपनी जवानी को, इसी अभिमान में खो देगी अपनी जिंदगानी को। Mine!